घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको खांसी से छुटकारा दिला देने वाला एक बहुत ही आसान और घरेलू उपाय बताएंगे। खांसी चाहे जैसी भी हो, सूखी हो या बलगम वाली हो, या फिर तेज़ दवाओं के सेवन के कारण छाती पर कफ जम गया हो, तो दोस्तों ये नुस्खा आपको अवश्य ही अपनाना चाहिए, जो बिल्कुल सुरक्षित है, आयुर्वेदिक है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं होगा। नुस्खा बनाना बहुत आसान है। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सिर्फ 2 चीज़ों की ज़रूरत होगी: आंवले का सूखा पाउडर और मुलैठी। ये दोनों ही चीज़ें आपको किसी भी राशन की शॉप से मिल जाएंगी। आंवले का पाउडर और मुलैठी का पाउडर यदि आपको राशन शॉप से ना मिले तो किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको आसानी से मिल जाएगी। इन दोनों को बराबर मात्रा में लें और एक साथ मिलाकर एक कांच की बोतल में भर कर रख लें, और ये नुस्खा आपका बनकर बिल्कुल तैयार है। और अब आपको करना सिर्फ ये है कि इसमें से 1 चम्मच चूरन लीजिए और सुबह खाली पेट हल्के गर्म पानी से ले लीजिए, और इसी तरह से रात को सोते समय 1 चम्मच चूरन लीजिए और हल्के गर्म पानी के साथ इसको सेवन कर लीजिए। इस नुस्खे को आप जब तक लेते रहिए जब तक आपकी खांसी पूरी तरह से ठीक ना हो जाए। 2 या 3 दिन के अंदर अंदर आपकी खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। छाती में जमा हुआ बलगम पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा, और यदि आपको सूखी खांसी है तो वो भी 2 या 3 दिन के अंदर पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। और जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि इस नुस्खे का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये पूरी तरह से आपके लिए सेफ़ है। तो दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। आप देख रहे थे घरेलू उपचार और सुखी जीवन। हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको हमारी नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलता रहे।